ज़बरदस्त बारिश हो रही है। इतनी गर्मी थी और इतना अच्छा मौसम हो गया है। कितना ज़बरदस्त मौसम हो रहा है। ये आज बहुत अच्छी थंडरस्टॉर्म था, बारिश हुई है और उससे हर चीज़ धुल गई है। कितनी ग्रीनरी है। यही यहाँ पे वेदर की और इन्वायरमेंट की खूबी है, क्वालिटी है कि हर चीज़ साफ़ हो जाती है। ग्रीनरी आई एन्जॉय दिस वेदर, आई एन्जॉय द ग्रीनरी ऑफ दिस कंट्री। सब अल्लाह ताला की कुदरत है। पानी बरसता है, बारिश होती है, बंदे एंजॉय करता है, ठंडी ठंडी हवा लग रही है। कल बहुत गर्मी थी और कितना अच्छा मौसम हो गया। ये कुदरत है अल्लाह ताला की। आप सारा व्यू देखें करते हम सोबीज आ गए हैं। सोबीज हमारे घर के पास एक सुपर स्टोर है, वहाँ से हमें थोड़ी सी ग्रॉसरी लेनी है, तो हमने कहा चलें आपको सोबीज की सैर करा देते हैं। ये सारा केक का सेक्शन है, वैरायटी ऑफ केक्स are here. Bakeshop. It is in the store. See, this is my favorite section. I like all these, but I cannot buy all these because some of them are halal, some of them are not halal. See, this one is very nice. Strawberry shortcake. This I can eat. This one. I'll buy this. फिर हमने सोचा कोई ड्रिंक ले लें, तो अब बैठ के बाहर